हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आरवान इमरान। हमारे पास आके हीरो स्प्लेंडर प्लस आ गया है बाइक आगे। इंजन में बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है बोल के कस्टमर ले गए और हमें बाइक को स्टार्ट करके बताएंगे किस तरीके से साउंड आता है क्या है बोल के। इंजन में तो भी कंकर मशीन का साउंड सरका आ रहा है बाइक में। इंजन में इस तरीके से साउंड आ रहा है बोले तो हमें फर्स्ट आके इंजन ओपन कर लेना पड़ता। जो भी प्रॉब्लम है इस पर आके अच्छा वाला डाले और इस बाइक को आके बोर कराना पड़ता और टाइमिंग चेन वाल्स गाइड्स पूरे चेंज करना पड़ता और टाइमिंग चेन चेंज करना पड़ता। क्या तो गेयर व्हील्स के बेरिंग जाके है तो व्हील्स के बेरिंग पूरे चेंज करके व्हील्स अच्छे नहीं वो भी चक्कर लेके पूरा नीट से किस तरीके से सेट करते क्या बोल के वही बताएंगे। फर्स्ट आके हमें इंजन को ओपन कर लेंगे। इंजन के ओपन कर लेने के बाद पता चलता। दोस्तों हेड बोर की हालत तो बदतर से बदतर ख़राब हो गई और बोर में आके लकीर आके ज़्यादा है और आगे हेड की हालत देख सकते हो। हेड पूरा फुल ब्लैक हो गया और मेन पॉइंट क्या रहा बोले तो गैस कट को फुल गम डाल के फिट करके है। इस तरीके से गैस कट देख सकते हो इस तरीके से क्या रहा बोले और क्रैंक भी चक्कर है और क्रैंक भी आके थोड़ा प्ले है। हमें पूरी इंजन ओपन करेंगे। स्टीन की हालत देख सकते हो तुम्हें लकीर सा के पूरा पड़ा के सीज होया गया बोर तो ये और क्रैंक प्ले होने से हमें पूरी इंजन ओपन करके बताएंगे और क्रैंक के बेरिंग्स भी चेंज कर डालेंगे। इंजन स्मूथ रहना रहा बोले तो क्रैंक करा के क्रैंक के बेरिंग चेंज करे तो इंजन आगे स्मूथ से रहती। फर्स्ट आके हमें पूरी इंजन ओपन कर लेंगे, अंदर भी चेक करेंगे। ऑयल बोल्ट लूज कर लेके ऑयल निकालेंगे कितना होता है क्या बोल के वो भी देखेंगे। ओह, इंजन में आके ये खतरा भी आयल नहीं है। इस बाइक में आके आ रहे हैं तो साउंड आगे बहुत ज़्यादा आता रहता।
को आके मेन से क्रैंक आके फेल होने के बाद आके बोर को लकीर मार डालते, बोर लकीर मार डाल का आयल आके ख़त्म हो जाता। आयल ख़त्म हो जाने के बाद आके टाइमिंग चेन वाल्स गाइड्स पूरे के पूरे डैमेज हो जाते हैं। क्लच प्लेट पूरे देख सकते हो स्पेयर आके पूरा डैमेज हो जाके हैं। इस बाइक को आके हमें पूरा का पूरा चेंज कर डाल के बेरिंग्स क्रैंक पिस्टन रिबर पूरा नीट से सेट करके बताएंगे किस तरीके से सेट करते हैं, क्या क्या चेंज करते हैं, किस तरीके से सेट करें तो किस तरीके से इंजन सेट होती है, स्मूथ से सेट होती है, नहीं सेट होती, क्या कौन सा क्वालिटी का सामान मेंटेन करना पड़ता है, क्या बोल के सब कुछ बताएंगे। दोस्तों स्प्लेंडर बाइक की पूरा रीबोर फिटिंग है। स्पेयर आके क्या क्या पड़ता है बोले तो टाइमिंग चैनो, बोर व्हीलो और एक सेपरेट टेंशनर की व्हील आती है, एक प्लग, एक अनाबांडो, एक ऑयल सील किट, FCC क्लच प्लेट डालेंगे, इसको FCC भी अच्छे रहते हैं, और SG पैकिंग डालेंगे। क्या क्या चेंज करते हैं बोले तो क्रैंक राड चेंज करते हैं और बेरिंग चेंज करते हैं, पिस्टन नहीं पड़ती और वाल्स गाइड्स सील्स पूरे नए आते हैं। इसमें पूरी फिटिंग आ के स्पेयर को लेकर पूरी फिटिंग करके इंजन किस तरीके से सेट करते क्या बोल के वही बताएंगे। बहरहाल आके इंजन आके स्मूथ से सेट करके देना पड़ता कस्टमर को, आके बोले कि इंजन आके शोरूम की तरह सेट करते बोले उसी तरीके से नीट से सेटिंग करेंगे इंजन आके। दोस्तों गियर व्हील्स आके इस तरीके से सेट कर लेना पड़ता, नीट से जोड़ लेके गियर व्हील्स लगाने के बाद आके गियर्स को चक्कर लेके ही फिटिंग करना पड़ता। नहीं अगर बोले थोड़ा भी मिस्टेक हुआ और बोले तो गियर आके सही से नहीं पड़ते, ध्यान में रख ले। इस तरीके से गियर व्हील्स को चक्कर लेके फिट कर ले। और मेन पॉइंट क्या बोले तो गियर व्हील्स की बेरिंग भी थोड़ा भी प्ले है बोले तो बेरिंग्स को चेंज कर दे। नहीं करे बोले तो रनिंग में आके गियर आके सही से वर्क नहीं करते। इस तरीके से पूरे गियर व्हील्स को लगा लेके एक दफ़ा आके पूरा नीट से चक्कर लेके लगा ले। इंजन ज़्यादा से स्मूथ से खेलना रहा बोले तो गियर क्रैंक के आके बेरिंग्स आके चेंज कर दें। क्रैंक के बेरिंग आके चेंज करने से इंजन आके स्मूथ से खेलती। थोड़ा भी प्ले है बोले तो फिर आके रनिंग में साउंड आके ज़्यादा हो जाता। बेरिंग्स चेंज करना ही सही है। पूरी इंजन ओपन करने के बाद आके पूरा गियर व्हील्स और बेरिंग्स को पूरा ऑयल लगा लेके पूरा नीट से साफ़ कर लेके लगा ले। क्यों अगर बोले तो इंजन ओपन करने के बाद आके केस आंदे और स्पेयर आंदे कौन सा भी पार्ट्स आंदे नीट से साफ़ कर लेके लगाई कर बोले तो ही हमको इंजन आके स्मूथ से खेलती बाइक आके। क्यों खोले के हुच लगा डाले अगर बोले तो डस्ट आके रहता और आयल आके पूरा ख़राब हो जाता रहता। उस वजह से आके इंजन आके स्मूथ से नहीं खेलती। नीट से साफ़ कर लेके लगे बोले तो अच्छे से स्मूथ से खेलती बाइक आके। देख सकते हो इस तरीके से फ्री फिरना पड़ता गियर व्हील्स आके। इस तरीके से सही लगा ले बोले तो गियर आके सही पड़ते और इंजन भी आके स्मूथ से पड़ती। गियर्स को चक्कर लेने के बाद आके किकर को लगा ले। पूरा चक्कर लेने के बाद आके हमें केस को फिट कर लेंगे इस तरीके से। और पैकिंग को आके गम नहीं लगाने का, गम लगाए रहा बोले तो छोटे छोटे होल्स से आयल आके सर्कुलेशन नहीं होता। पैकिंग को गम नहीं लगाए। ओरिजिनलिटी है ना अगर बोले तो पैकिंग डालने के बाद मुझ फिट करे बोले तो ओरिजिनलिटी से रहती और गम लगाने से थोड़ा गलीज दिखती। सेंटर केस फिट हो जाने के बाद आके किकर स्प्रिंग सेट कर लेना पड़ता। किस तरीके से सेट करते हैं बोले तो इस तरीके से किकर के ऊपर आके 2 मार्क रहते, वो मार्क के सही से मार्क सेट करे बोले तो किकर व्हील आके सही से वर्क करता किकर। नहीं थोड़ा भी पॉइंट आके डिफरेंट हुआ बोले तो किकर मारने के बाद आके रनिंग में आके किर करने का साउंड चालू हो जाता। टाइमिंग आके किकर व्हील के आके इसी तरीके से सेट कर लेना पड़ता। और 3 मार्क भी आके स्टडी से रहना पड़ता। आके 3 भी मैच हो गए बोले तो सही से किकर आके वर्क करता। इस तरीके से किकर स्प्रिंग को लगा लें और लॉक आके थोड़ा नया वाला डाले। नहीं करो बोले तो ओरिजिनल लॉक पड़ना पड़ता। किकर मारते वक्त आके लॉक आके डैमेज हो गया बोले तो किकर व्हील्स आके बाहर ओपन हो जाते हैं और किकर आके काम नहीं करता। नहीं ओरिजिनल लॉक को ही थोड़ा प्रेस करके लॉक प्रेस कर लें। किकर स्प्रिंग बिठा लेने के बाद आके एक दफ़ा आके किकर को फिरा के चेक कर लें गियर व्हील्स वर्क कर रहे हैं नहीं वर्क कर रहे हैं बोल के। थोड़ा भी ट्रबल है बोले तो फिर दिक्कत हो जाती। फिर आके हमें गेरेज को बुश रहते
गियर चेंजर को आके बुश लगा लेना पड़ता। 6 बुश रहते उसको। गियर चेंजर उसी तरीके से वर्क करता रहता। गियर्स अप एंड डाउन होने के खातिर बुश रहता। इस तरीके से गियर शाफ्ट को आके लगा ले। गियर शाफ्ट को लगा लेने के बाद आके गियर्स को चक्कर लेके फिट कर लें। क्रैंक की जीपीटी व्हील थोड़ा भी रनिंग में साउंड आ रहा है बोले तो यहीं करो बोल के आके जीपीटी व्हील चेंज कर डालें। और क्लच बेल के लब्बर भी थोड़े बाइकों के आगे प्ले रहते हैं और क्लच बेल चक्कर लेके क्लच बेल के लब्बर आके चेंज कर दें। खाना हसी जरा कोसा घाट देना हो बाइक का राड काढलाय वर स्केल बिट दे
बोर पैकिंग लगा लेके, बोर पैकिंग को गम मत लगाएं, इसी तरीके से बोर पैकिंग लगा लेके बोर सेट कर लेना पड़ता। और बोर पैकिंग के बीच में आके एक लब्बर सा वाचर आता है, लब्बर वाचर लगा लेके रिंग्स को पूरे सेट कर लेके बोर को सेट कर लेंगे। थोड़ा बोर लगाते वक्त आके पिस्टन के ऊपर आके थोड़ा ऑयल लगा लेके पिस्टन को सेट करें। नहीं करो बोले तो थोड़ा बाइक आके स्टार्ट करते वक्त आके स्मूथ से नहीं हो रहती और लकीर से पड़ने के भी चांसेस रहते। बोर सेट करते वक्त आके लाइट से थोड़ा ऑयल लगा लेके प्रेस कर लेना पड़ता रिंग्स को, और लॉक आके सही से लग ले। थोड़ा वेस्ट लग के लॉक डाल ले सकते, नहीं रहा बोले थोड़ा मिस्टेक हुआ रहा बोले तो इंजन में लॉक चल जाता। इस तरीके से थोड़ा ऑयल लगा लेके बोर्स को सेट कर लेंगे हमें। ये उषा पिस्टन है और बाइक आके रीबोर फिटिंग है। नहीं रहा बोले तो रीबोर पसंद नहीं है और रीबोर के ऊपर थोड़ा भी डाउट है रहा बोले तो सेट होती कि नहीं की रहा बोले तो नया बोर आके चेंज कर ले सकते। इस तरीके से पिस्टन के रिंग्स को आके प्रेस कर ले। उषा पिस्टन भी आके अच्छी रहती और रीबोर करेगा बोले तो प्रॉब्लम नहीं आता, बाइक में आके सही से सेट कर लेगा बोले तो प्रॉब्लम नहीं आता। रिंग्स को सही सेट करना पड़ता है, मेन पॉइंट आके देख सकते हो रिंग्स आके स्मूथ से प्रेस हो गए और पिस्टन भी आके टॉप पे रख लेके सेट करेंगे। अब टाइमिंग चेन डाल लेके बोर व्हील्स लगा लेके हेड गैस्केट लगा के फिट करेंगे। हीरो स्प्लेंडर की टाइमिंग आके इसी तरीके से रहती है और टी करके दिख रहा है ना वो मार्क ये टॉप पे है करके है, और ये व्हील आके टाइमिंग व्हील आके इसी तरीके से मार्क के स्टडी रहना पड़ता। देख सकते हो सही टाइमिंग आके स्प्लेंडर बाइक की आके इसी तरीके से सेट कर ले रहा बोले तो इंजन आके स्मूथ से खेलती बाइक आके। टाइमिंग आके टॉप पे ही लग के सेट करना पड़ता। थोड़ा भी टाइमिंग आके डिफरेंट हुआ रहा बोले तो वाल्स आके बेंड आ जाते, ध्यान में रख लें। हुशार से टाइमिंग को सेट करें, थोड़ा भी मिस्टेक रहे नहीं रहने का टाइमिंग फिट करते वक्त आके। नहीं रहा बोले तो स्टार्टिंग भी ट्रबल रहती है और माइलेज भी आके सही से नहीं आती। दोस्तों बाइक पूरी रेडी हो गई। बाइक आके इस बाइक को आके वाइज़र बदले, मडगार बदले, पीछे का पैनल बदले, पूरा आउटलुक भी चेंज कर डालें, 4 इंडिकेटर्स भी डाले, इंजन भी आके कूलिंग लगे, इंजन आके बहुत ज़्यादा स्मूथ से खेले बाइक आके सुन सकते हो। रीबोर सेटिंग इस तरीके से करें और बोले तो इस तरीके से स्मूथ रहती है बाइक आके। बाइक की बीडिंग आगे शोरूम की तरह आ रही है और चलाते वक्त आके बहुत मस्त से चलिए बाइक आके स्मूथ से।
इस तरीके से फिटिंग करे रहे बोले तो, रिबोर करे रहे बोले तो अच्छी रहती बाइक आके, देख सकते हो। और इस बाइक को आके सीट को टैंकर डाले रहे बोले तो भी गाड़ी पूरी नीट से दिखती। इस तरीके से सेट कर लेना पड़ता रिबोर फिटिंग।